नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कौशल। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल टेक्निकल कौशल कुमार। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी किसी भी ट्रेन की लाइव लोकेशन करना चाहते हैं ट्रैक, तो ये ऐप है आपके लिए। ओके, तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। तो हम चलते हैं अपनी ऐप की ओर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये वेयर इज़ माई ट्रेन नाम का ऐप है। मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, ओपन करने के बाद यहाँ कुछ लैंग्वेज सेलेक्ट करने को बोल रहा है, सो हम इंग्लिश सेलेक्ट कर रखे हैं। ओके, यहाँ सबमिट पे कर देते हैं क्लिक। सो ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। तो यहाँ कहाँ से कहाँ के लिए आपको ट्रेन चाहिए, आप यहाँ सर्च कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ सर्च करते हैं अहमदाबाद जंक्शन, सॉरी, अहमदाबाद जंक्शन टू आगरा फोर्ट, आगरा फोर्ट। ओके, तो यहाँ फिर ट्रेन पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए यहाँ कितनी ट्रेनें हैं अहमदाबाद से आगरा के लिए, सारी ट्रेनें यहाँ शो कर रही हैं दोस्तों। सो पहली वाली ट्रेन ये देखिए 4:55 पे अहमदाबाद से छूटेगी और 8:20 का कुछ टाइम है इसका। ये देखिए, आप देख सकते हैं 8:24 का टाइम है आगरा पहुंचने का। तो यहाँ सारी ट्रेनें जो है फ्रेंड्स शो कर रही हैं। और यहाँ और भी काफ़ी सारे ऑप्शन दिए, आप यहाँ से PNR नंबर सर्च कर सकते हैं। और कितनी बोगीज आप मतलब जगह आप देखना चाहते हैं, कितनी सीटें खाली हैं, कितनी नहीं हैं अपनी टिकट के लिए, तो आप यहाँ से आप देख सकते हैं। कब के लिए आपको टिकट चाहिए, आप यहाँ से टिकट भी बुक कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप किसी भी ट्रेन का नाम डाल के उसकी पूरी डिटेल पता कर सकते हैं, कितने बजे का उसका टाइम है, कहाँ से बन के चलती है। ओके फ्रेंड, तो अभी वो पता नहीं कर रहे हैं। सो ये देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। आप यहाँ किसी भी जंक्शन का नाम डालते हैं, जैसे मैंने यहाँ डाल दिया अहमदाबाद जंक्शन। तो फ्रेंड्स, अहमदाबाद जंक्शन से जितनी ट्रेनें होंगी, जितनी ट्रेनें आने वाली होंगी या फिर अहमदाबाद से जितनी जा रही होंगी, सब ट्रेनें यहाँ फ्रेंड्स शो कर देता है। जितनी भी ट्रेनें आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं। लोकल ट्रेन्स का भी पता लगा सकते हैं, नॉन लोकल और ऑल ट्रेन्स भी। यहाँ कितनी ट्रेनें मतलब अहमदाबाद जंक्शन पे आएंगी 24 घंटे के अंदर में, वो आप पूरी डिटेल यहाँ से पता कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो काफ़ी अच्छा ऐप है फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।